जंगल की हल्की आवाज, झूले की चर-चर। जंगल में बंदर झूले पे झूल रहा था बड़े मजे से। तभी नीचे से कुत्ता चिल्लाया, ऊपर देखकर, ए बंदर, इतनी ऊंचाई पे क्यों बैठा है रे? मस्ती भरे अंदाज में। ऊपर वाईफाई तेज चलता है बे। शरारती अंदाज में। तो नीचे आ, मैंने फ्रिज से हड्डी चुराई है। तो नीचे आ, मैंने फ्रिज से हड्डी चुराई है। बंदर कूदने की आवाज, फिर सस्पेंस। बंदर थप से नीचे आया और देखा, फ्रिज तो पेड़ पे टंगा था। हंसते हुए, अब तू ऊपर जा, वाईफाई मैं चलाऊंगा।